हेलो फ्रेंड्स, वेलकम यू ऑल टू अनदर वीडियो। और इस बार मैं आया हूँ आपके लिए नया प्रोडक्ट लेके। ये है रैट को भगाने वाला स्प्रे। तो हम देख सकते हैं कि हमारे जो रैट होते हैं, जो चूहे होते हैं, वो हमारी वायरिंग को कट देते हैं। इसलिए मोटुल का ये मैंने लिया है रैट को भगाने वाला रैट रिप्लेंट जो गिरा है सिर्फ 354 में फ्लिपकार्ट अमेज़ॉन से मैंने ये मंगाया है। तो मैं अभी मेरे गाड़ी के वायरिंग पे इसको लगाने वाला हूँ। उसका भी मैं वीडियो जल्दी अपलोड करूँगा। अगर आप नए हो मेरे यूट्यूब चैनल के तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। थैंक यू वेरी मच।